दोस्तों, यदि आप छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो आपको कानों को टूटने, गले में जलन और यहाँ तक कि गंभीर मामले में आपकी आंखों या ब्रेन में रक्तवाहिका को टूटने का कारण बन सकता है। नाक और मुंह को बंद करके छींक को रोकने से बचना चाहिए। साइंटिस्ट ने चेतावनी दी है कि छींक को दबाने से आपका गला फट सकता है, कान का पर्दा भी फट सकता है या आपको ब्रेन में रक्तवाहिका भी फट सकती है। इसलिए मेरी ये सलाह है कि छींक को ना रोकें, नहीं तो आपको पता चल ही गया होगा कि छींक को रोकने से क्या होता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में।